दिल्ली से बेंगलोर जा रही एक फ्लाइट में टेक ऑफ से ठीक पहले एक शख्स अपनी सीट पर बैठकर अजीब आवाजें निकालने लगा और जोर जोर से नारे लगाने लगा। वो बार बार कल्कि और कलयुग की बातें कर रहा था। उसकी ये हरकत देखकर कई यात्री घबरा गए क्योंकि वो इमरजेंसी एग्जिट के पास बैठा था, जिसके कारण फ्लाइट को तुरंत वापस गेट पर लाया गया और पूरी तरह से जांच की गई ताकि किसी भी प्रकार का खतरा ना हो। आजकल बहुत ही अजीब चीजें देखने को मिल रही है। आखिर उस आदमी को क्या हुआ होगा, या फिर वो किसी प्रकार का नाटक कर रहा था? आपको क्या लगता है?